अगर लता मंगेशकर के फादर ने उसको बोला होता कि तू फास्ट बॉलर बन जा, या सचिन तेंदुलकर के फादर ने उसको बोला होता कि तू सिंगर बन जा, सोच आज वो कहाँ होते। तू समझ रहा है? अगर लता मंगेशकर के फादर ने उसको बोला होता कि तू फास्ट बॉलर बन जा, या सचिन तेंदुलकर के फादर ने उसको बोला होता कि तू सिंगर बन जा, सोच आज वो कहाँ होते। तू समझ रहा है मैं क्या बोल रहा हूँ? साला इश्क करता जानवरों से और शादी कर रहा है मशीनों से।